अगर आपको सर्दी जुकाम या बुखार है तो ये रेसिपी आपके लिए है। ये विंटर की स्पेशल रेसिपी है, तो ये 200% काम करती है। अगर आपको भी सर्दी जुकाम और बुखार है तो ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो हेलो एवरीवन, जैसे कि विंटर का सीज़न है और इसमें कोल्ड कॉफ़ फीवर सबको आ जाता है, ज़्यादा केयर ना करो तो उसके लिए मैं आज एक काढ़ा लेके आई हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा इजी है और ये 200% काम करता है। तो इसके लिए मैंने लिया है, ये हैं अजवाइन के पत्ते, ये हैं पान के पत्ते, ये है अमरूद के पत्ते, ये है तुलसी, ये है लाइम के पत्ते, ये है गुड़ और रॉक सॉल्ट, अजवाइन, लौंग, पेपर और सिनामन और पिंच हल्दी है। तो ये सब को मुझे एक साथ उबालना है और इन दोनों को ना काली मिर्च और लौंग को मैं अच्छे से पहले कूट लूँगी और उसके बाद ही मैं उबालने के लिए डालूँगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही ज़्यादा इजी है बनाना। तो अभी मैं क्या करूँगी, सारे पत्तों को ऐसे तोड़ के बॉईल करने के लिए इसमें डाल दूँगी। ये हैं पान के पत्ते, ये हैं अजवाइन के पत्ते, ये हैं अमरूद के पत्ते, ये है तुलसी, और ये हैं लाइम के पत्ते। तो इनको पत्तों को मैंने डाल दिया है और इसमें मैंने डाल दिया है गुड़ और ये थोड़ा सा रॉक सॉल्ट। और इसमें अभी मैं डालूँगी पेपर, लौंग और अजवाइन। तो इसको तो मैं थोड़ा कूट लूँगी। तो अभी मैंने इसमें डाल दिया है अजवाइन और इनको मैं थोड़ा कूट लूँगी। तो अभी मैं इनको सब पहले थोड़ा सा कूट लूँगी और हल्दी इसमें डाल दूँगी। पेपर, लौंग और सिनेमन को थोड़ा अच्छे से कूट लूँगी। आप चाहे तो वैसे भी डाल सकते हैं, बट कूट के डालेंगे तो अच्छा पूरा फ्लेवर इसमें चलता है। देखिए मैंने इसको कूट दिया है और इसको डाल देंगे। तो अभी मैं इसमें डालूँगी पानी और इसको बॉईल करने के लिए रख दूँगी। तो अभी इसमें इसको मैं बॉईल करूँगी। तो इसको हम ऐसे ही बॉईल करने के लिए छोड़ेंगे थोड़ी देर। देख सकते हैं आप, इसका कलर पूरा पानी में आ रहा है। तो इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे। तो 10 मिनट इसको ऐसे ही हाई फ्लेम में बॉईल होने देना है। तो ये अच्छे से बॉईल हो गया है, तो इसको मैं अभी फ़िल्टर कर लूँगी। फ़िल्टर करने के बाद आप इसमें चाहिए तो हनी डाल सकते हैं। मैंने इसमें गुड़ डाला है तो मैं हनी अपने लिए नहीं डालती हूँ, राधिका के लिए सिर्फ डालती हूँ। आपको चाहिए तो हनी आप अभी इसमें डाल सकते हैं। तो मेरा गर्मा गर्म काढ़ा बनके रेडी है। तो आप लोग ये ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट में मुझे बताना ना भूलिएगा कि आपको ये काढ़ा की रेसिपी कैसी लगी। सो जो लोग नए देख रहे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और छोटे से कमेंट में बताना ना भूलिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो मैं मिलती हूँ अपने नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक यू सो मच।